एक दिन एक छोटा सा यूनिकॉर्न जंगल में घूम रहा था। खेलते खेलते वो रास्ता भूल गया। वो इधर उधर देखने लगा और धीरे से बोला, ओह, मैं कहाँ आ गया? मुझे तो घर जाना था। अब क्या करूं? तभी एक प्यारी रानी चिड़िया उड़ती हुई आई। उसने यूनिकॉर्न को देखा और प्यार से पूछा, अरे छोटे दोस्त, तुम इतने उदास क्यों हो? क्या तुम रास्ता भूल गए हो? हाँ, मैं खेलते खेलते यहाँ आ गया। मुझे घर का रास्ता नहीं मिल रहा। मुझे डर लग रहा है। डरो मत, मैं तुम्हारे साथ हूँ। मैं ऊपर से साफ देख सकती हूँ। मैं तुम्हें सही रास्ता दिखाऊंगी। वह उड़ते उड़ते आगे बढ़ने लगी। यूनिकॉर्न उसके पीछे पीछे चलने लगा। थोड़ी देर बाद उसे दूर अपना घर दिखाई देने लगा। वो देखो, मेरा घर। धन्यवाद रानी चिड़िया, तुम बहुत अच्छी हो। दोस्तों की मदद करना सबसे अच्छा काम होता है। दोनों मुस्कुराने लगे और अच्छे दोस्त बन गए। रानी चिड़िया ने यूनिकॉर्न के लिए क्या किया? ए, उसे डांटा। बी, उसे रास्ता दिखाया। सी, उसे अकेला छोड़ दिया। डी, खुद खेलती रही। आपके पास है 3 सेकंड। 3, 2, 1, टाइम्स अप। सही जवाब है बी, उसे रास्ता दिखाया। बच्चों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है, हमें हमेशा दूसरों की मदद करनी चाहिए। तो बच्चों, आपने आज क्या सीखा? अगर आपको ये मजेदार लर्निंग स्टोरी पसंद आई, तो ऐसे ही इंटरैक्टिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो और अगली बार फिर मिलेंगे एक नई कहानी और नए सवालों के साथ।